क्या ऑप्शन है अब, क्या कर सकते हैं। सोचा था इसको अब नहीं यूज करना पड़ेगा। अगर दिल्ली तो वापस आ चुके हैं, वापस जयपुर जाना पड़ा तो क्या करें, इसका क्या करें। पीछा क्यों नहीं छूट रहा। पीछा क्यों नहीं छूट रहा। एसएससी एसएससी क्या हो रहा है ये। अरे नहीं। अरे कुछ बोलना भी समझ नहीं आ रहा।